आप जो हमारे पास अभी देख रहे हैं ये सीलिंग फैन का बॉडी खोलने वाला कूलर है, जो कि हमने खुद अपने से बनाए हुए हैं। आप देख सकते हैं कि कितना शानदार और सटीक है, और इसमें नीचे से कपलिंग भी लगाए हुए हैं अटैच करने के लिए। इससे साथियों आपकी सीलिंग फैन की नीचे जो स्टैंपिंग फंसा हुआ रहता है वो आराम से निकल जाता है। आपको ये कूलर कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा। अगर आप लोगों का कोई भी रिक्वायरमेंट हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें। तो आप देख सकते हैं ये कूलर कितना शानदार है। इसको साथियों हमने काफ़ी कम रुपये में बनाए हुए हैं। आप लोग बनाना चाहते हैं तो बना सकते